बादल जी, आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान सुनिएगा। बड़े ही प्यार से आपके लिए मैंने बनाया है। शायरी के एक लाइन भी अच्छा लगेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आप बेवफा होंगे सोचा ही नहीं था, आप बेवफा होंगे सोचा ही नहीं था, आप भी कभी खफा होंगे सोचा ही नहीं था। जो गीत लिखे थे कभी प्यार में तेरे, जो गीत लिखे थे कभी प्यार में तेरे, वही गीत रुसवा होंगे सोचा ही नहीं था, वही गीत रुसवा होंगे सोचा ही नहीं था।